हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि ठीक होंगे। तो आइए देखते हैं, ये मोबाइल वीवो का है। इसका चार्जिंग पिन ख़राब हो चुका है और इस पे चार्जिंग पिन लगाएंगे। तो हम सबसे पहले इसका जो कवर है ढक्कन का, उसे हम बाहर निकालेंगे और इसका जो चार्जर पिन है किट, उसे हम निकालेंगे। तो आप लोग देख पा रहे होंगे, हम वो जो इसका स्पीकर है, कवर है, उसे हम बाहर निकाल दिए हैं और जो चार्जर पत्ता है उसे हम भी बाहर निकालेंगे। और ये फटाफट निकल चुका है। और जो पत्ता देख पा रहे होंगे आप लोग, और जो चार्जर पिन है उसे हम निकाल देंगे। देख पा रहे होंगे, हम शोल्डर से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये निकल चुका है। जो पिन है देख पा रहे होंगे, जो नए वाले पिन रखे हुए हैं, और इस पे हम वही पिन डालेंगे। तो हम उसे निकाल दिए हैं और हम उस पे दूसरा पिन लगाएंगे। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो में बने रहिए। आप लोग के हम दिखाना चाहेंगे, इसमें जो पिन है उसे हम लगाएंगे। और ये जो पत्ता है, वो पत्ता में बहुत दिक्कत होता है लगाने में, और जो किट होता है उसे लगाने में थोड़ा आसान पड़ता है। तो हम आप लोग को इसमें लगा के दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। और ये इस पे हम लगा रहे हैं चार्जर पिन। और आप लोग देख पा रहे होंगे, हम जो चार्जर पिन को लगा रहे हैं, और ये लगने वाला ही है। और इसका जो सोल्डर कर रहे हैं अभी, और ये सोल्ड करने के बाद, कनेक्ट करने के बाद पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद हम उस पे लगा देंगे जैसे लगा हुआ था। तो आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, लगने वाला ही है। और जो इसका पिन है उसे हम बस कनेक्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों, फाइनली हो चुका है, पिन बैठ गया है। और इस पे हम चेक कर रहे हैं करंट जा रहा है कि नहीं। तो दोस्तों, इस पे करंट जा रहा है। आप लोग देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों, ये जो हम चेक कर रहे हैं, इस पे कै वोल्ट आ रहा है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगता होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और जो नए लोग होंगे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो में आप लोग बने रहिए लास्ट तक। और आप लोग के हम स्टेप बाय स्टेप बताना चाहेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। ये दोस्तों ये कंप्लीट हो चुका है फाइनली, और हम उसे जैसे लगा हुआ था उसे बैठा दिए हैं। और जो कवर है, जो स्पीकर है, उसे भी हम लगाएंगे। तब तक के लिए वीडियो में बने रहिए। ये फाइनली हो चुका है दोस्तों, देख पा रहे होंगे आप लोग। ये जो स्क्रू है उसे हम टाइट कर दे रहे हैं और इसको देखेंगे हम। चार्जर पिन लगा के तो दोस्तों इसको हम स्क्रू से टाइट कर रहे हैं, क्योंकि इसमें स्क्रू बहुत ज़्यादा होते हैं इसलिए टाइम लेता है। तो ये दोस्तों कंप्लीट हो चुका है और इस पे हम चार्जर पिन लगा के देखेंगे। तो दोस्तों ये फाइनली हो चुका है।